अस्सलामुअलैकुम वीआईपीज, वेलकम बैक टू एन अदर व्लॉग। तो कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग एकदम मजे में, ठीक ठाक, फिट फाट होगी। तो वीआईपीज में हूँ आपका दोस्त अनस बलोच और चार्ली डायरेक्ट। तो आज की व्लॉग की कहानी भाई हो रही है शुरू 4:30 बजे से, ये शाम के बज रहे 4:30। और आज की व्लॉग की कहानी मैं अभी शुरू कर रहा हूँ। और शुरू करने की वजह क्या है भाई, सुबह से कुछ काम थे, काम करने के बाद जो है थोड़ा आराम किया, आराम करने के बाद अभी उठा हूँ, तो मैंने कहा आज व्लॉग भी स्टार्ट कर देते। तो वीआईपीज आज की व्लॉग की कहानी बहुत ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ज़्यादा वीआईपी होने वाली। और ये जो आज करने वाले, ये मैंने आपको बहुत दिन पहले एक व्लॉग में बताया था कि भाई ये हम चीज़ आने वाले वक्तों में जल्दी कर देंगे। तो आज वो वक्त आ चुका है वो चीज़ करने का। वो चीज़ क्या है वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि क्या चीज़ करना है। ठीक है, ये है छत वाले पंखे, जिसको हम चेंज करने वाले हैं एसी डीसी में। सही है, जो कि 50 वोल्ट का होने वाला है। सही है, एसी और डीसी होने वाला है 12 वोल्ट का। ये हम चेंज करने वाले हैं एसी डीसी में आज। और ये मैंने चंद व्लॉग पहले आपको बताया था। आहिस्ते आहिस्ते सब कुछ घर का एसी डीसी में कन्वर्ट करेंगे। जैसे कि ये एयर कूलर हमने लिया था एसी डीसी में। सही है, ये सही है, मतलब नहीं, ये एसी डीसी में नहीं, सिर्फ ये डीसी में एयर कूलर। इस तरह हम इसे एसी डीसी में कन्वर्ट करेंगे। और ये हम हमारे घर में 7 पंखे, 7 पंखों से हम 5 पंखे चेंज करेंगे, क्योंकि अभी फ़िलहाल 5 पंखों का बजट है। पहले इन पंखों को हम निकालेंगे, इन पंखों की जगह फिर दूसरे पंखे लगाएंगे, इनको ले जाएंगे। सही है, उनको देंगे, इसकी जगह जो है दूसरे पंखे लाएंगे, मतलब वही एसी डीसी वाले पंखे। ठीक है, तो अभी इनको निकालने की बारी है। अब वहाँ पे स्टूल लगा लिया है। पहले टीवी लॉन्च का एक पंखा निकालेंगे, फिर 2 पंखे अपने रूम के, फिर 2 पंखे अब्बू के रूम के। सही है, ये है आज की हमारी कहानी। तो आज की कहानी को करते हैं स्टार्ट, और वो भी अपने स्टाइल में। सही है, तो वीआईपी अभी स्टूल की रिपेयरिंग चल रही है, क्योंकि स्टूल पे ये स्टूल जो है बहुत झूले खा रहा है, खड़े होना इस पे रिस्की है। तो अब इसको रिपेयर करके फिर इस पे चढ़ेंगे, फिर इसको अब इस पंखे को निकालेंगे। और 2 पंखे वो हैं, ये वाले पंखे। ठीक है, ये 5 पंखे आज हम चेंज करने वाले एसी डीसी में। सही है, ये है पंखा जो कि खुल चुका है। सही है, मैं खाने पीने में मसरूफ़ था, तो अब्बू ने खोल के नीचे रख दिया। और अब मेरी बारी है इसके ब्लेड्स वगैरह खोलने की। अब्बू ने कहा इसको ब्लेड्स वगैरह इनके खोलो और इनको साइड में रखो। और अब्बू जब तक ये वाला पंखा खोलने हैं, इसके बाद ये वाला, फिर इन दोनों की बारी। सही है, ये पंखे के जो ब्लेड है, इनको मैं बहुत ज़ोर लगा के थक गया, लेकिन ये खुल नहीं रहे, इतने जाम हुए हुए ये। सही है, तो अब ये आके अब्बू ही खोलेंगे इन ब्लेडों को। ठीक है, मैं जाके वहाँ पे खड़े होता हूँ और देखता हूँ अब्बू क्या कर रहे हैं, उस पंखे को किस तरह निकाल रहे। सही है, Five hours later. 5 के 5 पंखे निकाल दिए सारे, अनफिट कर दिया। अनफिट करने के बाद सबको पैक कर दिया। अब जाके एसी डीसी न्यू पंखे लेंगे, इनको वापस दे के। और मजे की बात ये है कि हमारे सूफी वाले पंखे तो चांसेस ज़्यादा है इनको लेने के। सही है, तो बस अभी चलते हैं जल्दी से नए पंखे लेने के लिए सूफी के कंपनी में। वैसे कंपनी नहीं, दुकान है, लेकिन वो दुकान जो है वो कंपनी वालों ने खोला है। सही है, तो जल्दी से चल के अपने नए पंखे लाते हैं। सही है,
तो वीआईपी अभी अल्हम्दुलिल्लाह पंखे वगैरह खरीद के आ चुके हैं, लेकिन अब एक और काम आ चुका है, वो है लालूकेट में जाने का। लालूकेट में क्यों जा रहे हैं? क्योंकि यार स्टैंड फैन लेना है हमें, और वो स्टैंड फैन लेना लाजमी है। तो इस वजह से अब्बू ने कहा आज अभी फ़ौरन से जाएंगे लालूकेट, लालूकेट से स्टैंड फैन लाएंगे, फिर ये पंखे लगाएंगे। और मैं लालूकेट के बाद आके मैं आपको अनबॉक्सिंग दिखाऊँगा इनकी, और इनकी मतलब अनबॉक्सिंग करेंगे, सही है। और मज़े की बात बताऊं तो आज का दिन हमारा काम नहीं होने वाला था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कहा था ना, सूफ़ी के पंखे और सूफ़ी वाली कंपनी है जहाँ से हम एक्सचेंज ऑफर में ले रहे हैं। जैसे ही हमने कहा भाई सूफ़ी का भाई हमारे पास पंखे, तो उन्होंने फौरी ले लिए। तो वरना वो ले नहीं रहे थे, बोले थे कल आके कल मतलब दे देना, क्योंकि उनके पास बहुत सारा माल पड़ा हुआ था और जगह रखने की नहीं हो रही थी। लेकिन हमने कहा भाई सूफ़ी का है तो उसने वापसी मतलब हमें एक्सचेंज में दे दिया आज के, वरना वो तो कल पे जा रही थी कहानी। कल पे जाती तो भाई पंखे के बगैर बैठना पड़ता, जो कि नहीं होता, ठीक है। तो ये पंखा ले लिया लालूकेट से, सही है। ये है 12 वोल्ट का पंखा और ये इसका स्टैंड। हमने ये पंखा लिया है, सही है। और ये है जो इसका मोटर लगा हुआ है वो चाइना मोटर नहीं है, जैपनीज़ मोटर है। और ये है सिर्फ डीसी पंखा, जो कि हमने इस पे चला मतलब एडाप्टर पे चला रहे हैं। सिर्फ डीसी है ये पंखा, जो कि सोलर पैनल में भी चल जाएगा। और ये स्टैंड है जो कि लोकली अपना मिलता है और एकदम वीआईपी कलर में। वैसे इससे एक मिल रहा था प्लास्टिक में, जो कि ब्लैक कलर में था, बहुत ज़्यादा बेकार था। तो इस वजह से हमने ये सिल्वर कलर में लिया, और एकदम वीआईपी हवा है, एकदम वीआईपी चीज़ है। और चाइना मोटर से बेहतर है जापानीज़ मोटर। तो वीआईपी अल्हम्दुलिल्लाह लालूकेट से आ चुके हैं। जो काम करना था लालूकेट में वो भी आपने देख लिया और वो करके भी आ चुके हैं। लेकिन रात जो हो चुकी है बहुत ज़्यादा। अब जो छत वाले पंखे वो पूरे तो नहीं लग पाएंगे, तो आज अभी जितने लग पाएंगे, जैसे अब्बू ने तो कहा आज अभी तो 2 ही लगा पाएंगे, अगर तीसरा लग गया तो लग गया, वरना बाकी सुबह करेंगे, ठीक है। तो आपको मैं लालूकेट से जो फैन है वो दिखाऊंगा कि वो स्टैंड फैन कौन सा है और कैसा है। वो स्टैंड फैन इस वजह से लिया था क्योंकि मैं लैपटॉप पे बैठता हूँ, तो लैपटॉप पे बैठने की वजह से एक बड़ा वाला पंखा चलता है, जिसकी वजह से अब उन्होंने कहा मैं 12 वोल्ट का स्टैंड फैन लाऊंगा, तो तुम यूज़ कर लेना। एसी मतलब एसी नहीं है, डीसी एडाप्टर पे चलता है वो फैन, सही है। तो मैं आपको अभी चल के दिखाता हूँ भी। अब वो स्टैंड पे अभी फिट कर रहे हैं उसे एकदम वीआईपी तरीके से। तो अभी चलते हैं और वो पंखा दिखाते हैं, और अभी जितना मतलब पंखे फिट हो सके 1 घंटे 1.5 घंटे में कर देंगे, बाकी सुबह करेंगे वो पंखे फिट, सही है। तो वीआईपी ये है एसी डीसी पंखा, जो कि हमने जो लेना था वो ले लिया। ये है डब्बा उसका। अब इसको करेंगे अनबॉक्स। पहले अनबॉक्सिंग से पहले बता देता हूँ इसके पीछे लेने की वजह ये थी लेने की कि भाई हम इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में लगा रहे अपने घर पे सोलर, और दूसरी वजह थी बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। तो ये हमने लिया आज के दिन, वो भी एक्सचेंज ऑफर में, जो कि 4400 का पड़ रहा था। और उसके मतलब एक्सचेंज ऑफर में इतना पड़ रहा है भाई, एक पंखा मतलब अपना पंखा दो और 4400 में ये पंखा लो एसी डीसी। और अगर आप पूरा पंखा लेने जाओगे कि पूरा मतलब कोई एक्सचेंज वगैरह नहीं, तो वो आपको 6 से 7 हज़ार रुपये का पड़ेगा। तो अभी इसको अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाते हैं कि इसके साथ हमें क्या क्या मिलता है। पहले इसके आपको मैं पंखड़ियाँ दिखा देता हूँ। ये इसकी पंखड़ियाँ लाइट वेट पंखड़ी है। लाइट वेट होने की वजह यह है कि भाई एसी डीसी है तो हर चीज़ लाइट वेट होगा और ज़्यादा तेज भी होगा, ठीक है। तो ये है इसकी पंखड़ियाँ ऑफ वाइट कलर की, ठीक है।
अब आते हैं इस पे। तो इस पे आने के लिए यार अब चाहिए हमें कुछ नहीं, ये डब्बा खोला ओपन, ये हो गया डब्बा ओपन। ओपन होने के बाद जो है इसके अंदर एक कटोरी निकल आ जाती है जो कि इसके ऊपर लगती है पाइप के। सही है, सही है। और ये अब है असल माल, दिखा देता हूँ। ये असल माल, और इसको डब्बे को साइड में करते हैं। सही है। इन असल माल के साथ जो है ये इसके लटकाने के लिए मिल रहे बॉल। सही है, जो कि छत पे लटकाता है, उसके लटकाने के लिए इसको इस पाइप पे लगता है वो चीज़। सही है। और ये है इसका रिमोट। सही है, इसका रिमोट। और ये है असल चीज़ जो कि ऑफ वाइट कलर में है, और नीचे पुरानी तरीके से, जैसे पुराने वाले पंखों में हमें नीचे हमारी डिज़ाइन से वैसे सेम टू सेम डिज़ाइन है। सही है। बस फर्क ये है कि AC DC है और ऊपर पूरा मोटर लगा हुआ है इसके अंदर, वो तो मैं खोल के नहीं दिखा सकता। ठीक है। और बस यही था हमारा AC DC पंखा। और रात हो चुकी है बहुत ज़्यादा, तो अब ये करना पड़ेगा कि आज जितने अभी रात को 1 से 2 पंखे लगा लेंगे, बाकी सुबह लगा लेंगे 3 पंखे जितने बचेंगे। 5 पंखे टोटल, और 5 पंखों में जितने बचेंगे वो सुबह लगाएंगे। ठीक है। तो ये था हमारा, ये है AC DC मोटर। तो चलते हैं जल्दी से, रात ही रात में जितने पंखे फिट हो सकते हैं करेंगे। सही है। तो इधर लिखा हुआ है कुछ, डीमर के साथ इस्तेमाल ना करें। रुको मैं फोकस कर लेता हूँ। हाँ, स्पीड के लिए रिमोट इस्तेमाल करें। सही है। ये खबरदार लिखा हुआ है, इस भाई डीमर इस पर नहीं लगेगा आपसे। और ये अब्बू खोल दे अपना, सब कुछ दिखा दिया पहले, बस अब इसको खोलो जल्दी से। ये पंखा जो कि मैंने आपको सही से दिखा दिया था पहले। सही है। ये पंखा लग चुका है और एक ये पंखा लग चुका है, और हमारे कमरे के दोनों पंखे लग चुके हैं। अब बारी है इनकी जो है वायरिंग करने की। इनकी वायरिंग का शर्त ये है कि भाई डीमर नहीं होना चाहिए। सही है। उसकी जगह आप रिमोट यूज़ करो, सिर्फ डायरेक्ट बटन को ऑन रखो, रिमोट से ऑन ऑफ करो, रिमोट से स्लो और तेज़ करो। सही है। तो अभी बस ये कबर्ड टटेगा, कबर्ड के पीछे सारे बटन वगैरह है, उससे वायरिंग हम सही करेंगे। वायरिंग ये चल चुके हैं पंखे। सही है। और ये है रिमोट, ये रिमोट देखते हैं। ये 4, ये 5, ये 6, हो गए। ये अभी 6 स्पीड पे चल रहा है, और ऑन ऑफ भी इसी से होगा सब कुछ। ये
आपकी फ्रीक्वेंसी तरह लगेगा मान बता है कि मान बता भी आपकी कारण है ना आई अल्ले आई बंद को भाई एक रिमोट से एक ही काम करता है, सही है। जो मैंने जैसे कह रहा था कब से अब्बू को, तो वही हुआ। ये देखो इसी से ऑन होगा, इसी से ऑफ होगा। अब इसके लिए अलग रिमोट जो कि बैटरी डलेगी, सही है।